तो आज हम इसका करने वाले ब्लूटूथ टेस्ट। यहाँ पे पहले मैं इसको करता हूँ ऑन। तो ये अभी तक चल चुकी है अराउंड 554। तो ब्लूटूथ ऑन करने के लिए बेसिकली आपको ये प्रेस करना रहता है कीन ऑन करने के बाद। फिर यहाँ पे ब्लूटूथ में जाओ। तो देखो कनेक्टेड हो गया। तो अभी पहले हम इसकी वॉल्यूम फुल की है फुल से, अभी इससे भी फुल कर देते हैं। 1 2 3 30 तक वॉल्यूम रहती है। तो अभी ये 20 में है, ये हो चुकी है वॉल्यूम फुल, दिख रहा होगा। तो इसमें कोई गाना बजाते हैं, ठीक है। सिर्फ एक ट्रायल दिखा रहा हूँ आपको कि कैसे इसका साउंड वर्क करता है। और ये स्पीकर है, ये स्पीकर है, वाटरप्रूफ स्पीकर है, एक यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, 4 स्पीकर है, ठीक है। तो यहाँ पे म्यूज़िक कहाँ गया, हाँ म्यूज़िक में गए और यहाँ पे ये बजाते हैं गैंगस्टर। और ये भी एक है। बेसिकली बंद करना हो तो सिर्फ आपको की ऑफ करना रहता है। हाँ, तो ये साउंड था इसका। तो कैसा लगा आपको साउंड ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पर न्यू सब्सक्राइब करना। इसके ऊपर और कोई वीडियो चाहिए तो कमेंट डाउन ज़रूर करना।